सभी का स्वागत है। अभी मैं बनाने जा रही हूँ मसाला चाय, जिसमें क्या क्या मसाले डलेंगे मैं अभी आपको बता रही हूँ। ये है छोटी इलायची जो चुटकी भर डालनी है 2 कप चाय में। चुटकी भर सौंफ है, चुटकी भर आपको सौंठ पाउडर डालना है। अगर फ्रेश डालना चाहें तो फ्रेश भी डाल सकते हैं। और चुटकी भर दालचीनी, चुटकी भर बड़ा इलायची, ये है मसाले। और इसके अलावा आपको शुगर एंड टी 1 कप दूध डालना है और आधा कप पानी। मसाले डालूंगी मसाला चाय के लिए। इसमें मैं डाल रही हूँ छोटी इलायची चुटकी भर, सौंठ पाउडर चुटकी भर, अदरक का पाउडर चुटकी भर, दालचीनी पाउडर चुटकी भर, 1 चुटकी बड़ी इलायची पाउडर। 1 मिनट उबालना है। 1 चम्मच शक्कर। शक्कर आपकी चॉइस है कितना डालना है, जिसको जितना मीठा पसंद हो। चाय पत्ती, इसको 1 मिनट चलाना है। मिल्क डालेंगे। एक कप मिल्क डाल दिया। 7 मिनट रखते हैं। इस चाय की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसको आप बरसात के मौसम में बहुत ही अच्छा है। ये चाय बन के तैयार होने वाली है। ये चाय तैयार हो गई। अब मैं इसको छान लेती हूँ। ये गर्मा गर्म मसाला चाय तैयार। आप ये बन गई मसाला चाय।